आपको ट्रांसफार्मर के बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स दे देता हूँ, ठीक है। आज एक एफएनडी का ये स्पीकर मेरे पास आया था, नो पावर में था, डेड था, ठीक है। मैंने देखा ट्रांसफार्मर का आउटपुट में कोई वोल्टेज नहीं है। मैंने पूरा वाइंडिंग कट के पूरा एकदम प्राइमरी तक चला गया। क्यों? बिकॉज मैं ये ढूंढ रहा था। इसे बोला जाता है थर्मल फ्यूज़। ओके, ये थर्मल फ्यूज़ है। इसका ऊपर लिखा होता है AUTO, सर्च कर लेना इंटरनेट पे, AUTO, ये देख लो। उसके बाद A4-F। ओके, तो ये होता है थर्मल फ्यूज़, ठीक है। ये दिख रहा है। इसके वजह से आपका प्राइमरी में करंट जाना रुक जाता है। आप तो फेंक दोगे ट्रांसफार्मर, बट ट्रांसफार्मर इतना जल्दी ख़राब नहीं होता है, ये थर्मल फ्यूज़ ख़राब होता है। मैंने क्या किया, डायरेक्ट कर दिया, ठीक है, कुछ ख़राबी नहीं होगा। और इधर पे 12 वोल्ट मुझे मिल गया। ओके।